हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब फैमिली। आज सभी को राधे राधे और जय श्री राम। आज की शुरुआत चाय और टोस्ट के साथ, जो कि ये रहे हमारे चाय और टोस्ट। और अभी टाइम हो रहा है, सुबह के 7 बज रहे हैं और कुछ दिनों से हमारे ब्लॉग वीडियो नहीं आ रहे हैं क्योंकि थोड़ी सी बाकी तबीयत भी ख़राब है और हम नरसिंहपुर चले गए थे। कल भी मैंने ब्लॉग वीडियो नहीं बनाया और अभी मैं जस्ट सो के उठा और मुँह धुल के मैंने चाय पीने वाला हूँ मैं। तो आज की शुरुआत चाय और टोस्ट के साथ करते हैं और फिर अपना कुछ डेली का काम करेंगे, जैसे पढ़ाई हो गई। तो आज हमें पढ़ने हैं, हमने कल ये पेपर और क्वेश्चन पेपर निपटा लिए थे, पढ़ लिए थे। आज हम पढ़ेंगे अपनी बुक, जो कि ये रही इंग्लिश की बुक। अभी हम इसको पढ़ेंगे थोड़ी देर बाद और अभी फिलहाल हम चाय और टोस्ट में फ्रेश करते हैं। उठ गया ना इसे तो। डेढ़ बजे गोल हो गई थी। 4 बजे गई आई या गई आई गई आई तो 4 बजे से गोल है तो बदल आए दुई तो हो 24 घंटा में एक लेना होने नहीं था। अभी हमें यहाँ पर अपने स्टडी टेबल भी साफ करना है। ये रही हमारी कुछ बुक है जो कि पढ़ना है और ये रहे क्वेश्चन पेपर और ये रही बुक। तो अभी बुक हम पढ़ेंगे, कोई क्वेश्चन पेपर पढ़ेंगे, फिर पढ़ेंगे टीजी बुक। पेपर आ रहा है और देख लो, एक परफेक्ट वीडियो बनाने से अच्छा है एक ख़राब वीडियो बनाओ। तो हम भी इस कोशिश में लग चुके हैं कि एक परफेक्ट वीडियो बनाने से अच्छा एक ख़राब वीडियो बनाते हैं। तो फ्रेंड्स, हम मिलते हैं आपसे थोड़ी देर बाद। तब तक लिए हम कुछ कार्ड कर लेते हैं, चाय पी लेते, फ्रेश कर देते हैं। अभी चाय है। तो फ्रेंड्स, हमें करना है एक छोटा सा काम, जो कि माँ जी की हेल्प करानी है। हमें पहले अपने रूम में झाड़ू लगानी पड़ेगी, उसके बाद क्योंकि माँ की तबीयत ख़राब है लेकिन फिर भी वो अभी काम कर रही हैं, तो हम भी उनकी थोड़ी सी हेल्प कराते हैं। हम भी चलते हैं झाड़ू लगाने। तो हमें तो हम आ चुके हैं अपने रूम पर और अभी लाइट है नहीं फ़िलहाल में, तो लाइट तो गोल है। तो हमें यहाँ पर झाड़ू लगानी है। तो माँ जी की हेल्प करानी है, तो हम झाड़ू लगा लेते हैं इधर पे। फ़ोन को हम रख देते हैं यहाँ पर गीला है, यहाँ पर रख देते हैं फ़ोन को। और हमने ले ली है झाड़ू, तो गैप में झाड़ू लगाना पड़ेगा यहाँ पे। और स्टार्ट करते हैं।
हमने लगा ली झाड़ू और थोड़ी सी माँ की हेल्प हो गई है, क्योंकि माँ को निकले हैं मोती चेहरा की शिकायत बताई गई है माँ जी को। और अभी फ़िलहाल हम जस्ट बैठे हैं, चाय आए तो हमारी हो चुकी, झाड़ू भी लग चुकी। अब हम करेंगे पढ़ाई, क्योंकि सुबह सुबह पढ़ाई करने का मज़ा ही कुछ और रहता है, क्योंकि दोपहर में पढ़ाई हो नहीं पाती, क्योंकि नींद आती दोपहर में मुझे तो, और रात में तो मैं पढ़ता ही नहीं हूँ। इसलिए मैंने सोचा हूँ कि दिन में मतलब सुबह टाइम स्टडी करेंगे और फिर हम अपना बाकी का काम करेंगे का। तो चलो अभी तो हम फ़िलहाल पढ़ाई करते हैं और मिलते हैं आपसे थोड़ी देर बाद। तब तक लिए बने रहो इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने इस ब्लॉग वीडियो पर वापस। मैंने नहा लिया है, पूजा हो गई, और आज था सैटरडे तो हम गए थे हनुमान जी के मंदिर। उसके बाद बाइक उठाई, जो कि मुझे कुछ मार्कशीट बांटनी थी, और मुझे उन व्यक्तियों के नाम ही नहीं मिले, क्योंकि हम जब स्कूल में पढ़ते थे सरस्वती शिशु मंदिर, वहाँ की फर्स्ट क्लास से थर्ड क्लास तक की मुझे मार्कशीट देनी थी। तो हमें एक भी बंदा नहीं मिला जिसे हमें मार्कशीट देनी है, और हम आ गए घर। मैंने ब्लॉग इसलिए शूट नहीं किया क्योंकि मैं बाइक चला रहा था। तो अभी हमने आज पढ़ी थी रिटेल मैनेजमेंट, जो कि हमने इसके पढ़ लिए हैं 3 अध्याय, और हाँ 3 लेसन पढ़ लिए हमने इसके। और फिर हम थोड़ी देर बाद जाएंगे सैबरा, क्योंकि श्लोक भाई की एक्सट्रीम की सर्विसिंग करानी है, मतलब एक्सट्रीम बाइक की। फिर देखते हैं वहाँ का कैसा क्या सीन होता है, तो बने रहो उस ब्लॉग में। और अभी फ़िलहाल तो हम बैठे हैं घर पर, और ट्यूब लगा लूँगा, इसमें पैर में दर्द है अभी इस वक्त। मैं ज़रा ट्यूब लगा लूँ। तो फ्रेंड्स, हमने ट्यूब लगा चुका हूँ, और अभी हम अपने दूसरे चैनल की वीडियो का एडिटिंग करेंगे, जो कि हमने प्रेमानंद जी से रिलेटेड चैनल बनाया था, ब्रह्मचर्य से रिलेटेड। तो हम उसकी वीडियो का एडिटिंग करते हैं। तब तक के लिए मिलते हैं आप थोड़ी देर बाद। तब तक बनाओ रहो इस वीडियो में। एक तो यार तो हेलो फ्रेंड्स, हम लोग पहुंच रहे हैं रिकल बोर्ड की खड़ी अपनी एक्सट्रीम बाइक की सर्विसिंग कराने के लिए, बंद हो रही। ये रही हमारी एक्सट्रीम, और सर्विसिंग कराने जाना है। और अभी हम लोग घर से निकल चुके हैं फिलहाल, और शायद तक वॉइस भी करना है, क्योंकि यहाँ पर और चल रही है। आज के ब्लॉग का मुझसे होने वाला है। फ़ोन की बैटरी भी कम है, इसलिए ज़्यादा शूट नहीं करेंगे हम, क्योंकि फ़ोन की बैटरी भी 24% अच्छी है। और हम लोग इतनी धूप में जा रहे हैं। अभी टाइम हो रहा है 11 बज रहे हैं सुबह के, दोपहर के, और ठंडी ठंडी हवा चल रही है उनकी। चलो तो हम मिलते हैं आपसे जलपुर पर, चल के मिलते हैं आपसे।
उसको बनाइए। गाँव का हमें कहा नहीं बैठना, हम तो बैठा तो गाइस हम लोग आ चुके हैं B2 मॉल पर और यहाँ पर हम लोग क्या ढूंढ रहे हैं समझ में नहीं आ रहा। जो देख जो क्या चीज़ है, क्या है जो क्या चीज़ है, ओए होए देख देख बटन खोल खोल अबे भाई साहब अच्छी चीज़ है याद है एक दे भाई लड़का बच्चों वाला आइटम देख रहे हैं। तो गाइस हम लोग आ चुके हैं B2 मॉल पर और हम लोग बच्चों वाले आइटम पर आ चुके हैं। हम देखते हैं क्या मिलता है हमें। काय टॉप लेते चाहिए। तो गाइस हम लोग आ चुके हैं B2 मॉल पर और भी लोग कपड़ों वाले कलेक्शन में आ चुके हैं। तो गाइस तो गाइस हम लोग कर रहे हैं ट्राई पे यहाँ पर कपड़े और अभी हम लोग को कुछ पसंद नहीं आया तो देखते घूम रहे आए हैं तो वैसे हम लोग ट्राई कर रहे हैं, कुछ ना कुछ ढूंढ रहे हैं गाइस। हम लोग बच्चों के लिए देख रहे हैं, लोग B2 मॉल में मज़े कर रहे हैं गाइस हम लोग। तो गाइस टाइम पास हो जाए हम लोग के लिए और हम साइड देख के ट्राई करते हैं। खाने खा रहे। तो गाइस हम लोग बड़कुल शॉप से आ चुके हैं खा पी के और हम लोग आए थे डॉक्टर क्लिनिक तो हम लेंगे दवाई। हम जा रहे हैं घर। चलो भैया गाड़ी चल रहे हैं अपने। गाइस काफ़ी दूर पड़ रही थे और अभी हम लोग हैं यहाँ धनवंतरी के पास है हम लोग। और गाय फट के हाथ में आ रही कि नहीं आ रही कैसे गई अब बस मेडिकल स्टोर है वो तो चल रहे हैं अपने। अभी हम लोग जा रहे हैं घर और हमें मेडिकल शॉप पर जाकर लेनी है दवाइयाँ और ये धनवंतरी का नज़ारा कुछ ऐसा रहा। फिर लेकर चलेंगे घर। फ्रेंड्स हम लोग आ चुके हैं अभी सेबरा और काफ़ी धूप पड़ रही है। इसमें चेहरा लाल हो चुका है पूरा और अभी रैक लग चुका है, रैक बोल रहा है। उसके बाद हम चलेंगे और इस ब्लॉक को करते हैं गाइस हम लोग यहीं पर एंड। काफ़ी समय हो चुका है और रैक खुल जाने के बाद हम निकलेंगे। काफ़ी धूप पड़ रही है और वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं गाइस कल की नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय सभी।